अरे नो नो नो, ये क्या? ओए शेर ने जेसीबी के ड्राइवर को मुंह में पकड़ा हुआ है। अरे अरे इसे काट रहा है। अरे भाई, ओए शेर भैया छोड़ो इसे, जल्दी छोड़ो छोड़ो छोड़ो। ओए होए, ये तो काफी जख्मी हो गया है। अरे अरे अरे, इसको डॉक्टर के पास लेकर जाना पड़ेगा हमें। कैसे लेकर जाएं? ओए होए ओए, आयरन मैन की गाड़ी पर लेकर जाते हैं। आयरन मैन जल्दी आओ, जल्दी जल्दी। ओए होए, जल्दी इसको उठाते हैं, इसे पीछे रखते हैं। रखो इधर। चलो मेरे भाई, चलो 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 चलो। ओ ये ड्राइवर है, रखो इसके आगे रखो। ओ ये डॉक्टर है, डॉक्टर के पास लेकर आपका बड़ा शुक्रिया आयरन मैन, आप जा सकते हैं अब। छोड़ो। ओए होए होए होए, अरे भाई यहाँ से भागो जल्दी, इसे नहीं काटो, जाओ जाओ। अरे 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 अरे, ये क्या? अरे भाई, डायनासोर ने तो इस बेचारे मासूम को रोका हुआ है। अरे डायनासोर, जल्दी छोड़ो इसे, इसको जाने दो अपने रास्ते से। ओ हेल्प करनी पड़ेगी, कैसे करें हम? अरे हाल्क, हाल्क को लेकर जाते हैं। ओ हाल्क भैया, जल्दी उसे बचाओ। चलो चलो हाल्क भैया, चले चले। अरे अरे अरे, जा रहे हाल्क भैया। अरे अरे, इसने तो लात मार दी, इसको हटा दिया और ये गिर गया है। चलो चलो, इसको उठाओ और अपनी गाड़ी में रखो। ओ ये उठाकर उसकी गाड़ी में रख दिया है। ओ बहुत ही पावरफुल है, ये देखें इसके, ये बहुत ही अच्छी बॉडी है इसकी। अरे अरे, आप जा सकते हैं आप। चले मेरे भाई, जाओ जाओ जाओ, बड़ा शुक्रिया आपका। अरे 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 अरे, छोटा डॉगी तो देखो, एक मोटर बाइक को रोका हुआ है इसने। अरे डॉगी, छोड़ो इसको, जल्दी छोड़ो। ओए होए होए होए, नहीं नहीं, इसकी टांग टूटी हुई है इसलिए ये यहाँ पर खड़ा हुआ है। अरे अरे अरे, ये देखिए इसकी टांग टूटी हुई इसलिए उसके आगे खड़ा हुआ है। रास्ता नहीं रोका हुआ, उसकी टांग टूटी हुई, चल नहीं पा रहा। अरे अरे, चलो हम लेकर जाते हैं, चलो जाओ, जल्दी जाओ जल्दी जाओ। अरे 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 अरे, ये क्या? एरोप्लेन को सांप ने पकड़ा हुआ है। अरे ये देखिए भाई मेरे, ओए होए, एरोप्लेन, ये भाई एरोप्लेन है तो अब कैसे जाएगा? एरोप्लेन उड़ेगा? ओए इसमें अपने पैसेंजर्स भी बैठे हुए हैं। अरे ये क्या? अब सांप को तो भगाना पड़ेगा कैसे करके। अरे अरे, ये क्या? अरे सुपरमैन, सुपरमैन को लेकर आते हैं यहाँ। चलो सुपरमैन, इसको तो मारो जल्दी। ओ चलो चलो। अरे अरे अरे, ये तो मर भी नहीं रहा, ये तो बड़ा ढीठ है। चलो इसको भगाते हैं, चलो चलो चलो, जल्दी भागो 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 भागो। ओ इसे छोड़ रहा है, जल्दी छोड़ो छोड़ो, भागो। ओए बड़ा शुक्रिया आपका सुपरमैन, ये देखे, ओ ये तो बहुत ही पावरफुल है। चलो जाओ, शुक्रिया आपका। अरे ये क्या? नो नो नो, ओए गोरिल्ला ने एक बच्चे को रोका हुआ है रास्ते में। अरे गोरिल्ला, आप तो मासूम हो, फिर भी आपने एक बच्ची को रोका हुआ है, उसे काट रहे हो। ये जंगली जानवर आ चुके हैं शहर में, मुझे लगता है ऐसे ही है। ओ अब लेकर आते हैं, इसकी भी टांग एक टूटी हुई है। अरे ये क्या, ये कैसे आ सकते हैं? नहीं नहीं, ये आ सकता है, ये उड़कर अपने, ये देखिए, ये उड़कर आ सकता है। ये कह रहा है मैं इसे मारूंगा गोरिल्ला को, ये जंगली गोरिल्ला है, इसे मार दो जल्दी। अरे ये तो मर गया, ये देखिए ये पड़ा है लेटा। अरे एक बच्ची को बचाया आपने, बड़ा शुक्रिया आपका। अरे ड्रैगन, ये बहुत ही पावरफुल ड्रैगन है। ये देखिए गुड़िया, ये बहुत ही मासूम गुड़िया थी, इसे काट रहा था ये। चलो चलो चलो, आपका शुक्रिया ड्रैगन का। चलो मेरी बच्ची, जाओ जल्दी।